आपने काम किया ऑफ द चैप्टर कैन यू सी माय स्क्रीन यस सर द नेम ऑफ द चैप्टर इज वाटर बेटे एंड let's start this bit. Water is made up of the, all these things that I shared with you on my screen. Bit, these are from your book, bit. So when you read your book, you will see that I've made these notes from your books, bit. There's nothing from outside. You just have to read your book to see all this information, bit. Water is, because you're in class 7, bit. So I don't do reading with you. Give me up for reading, karma or explain, karma notes, bana deta bit. Lekin aapko after you finish the class, you should read the chapter and you will find all this information in the chapter, bit. Water is made up of tiny molecules. Each molecule of water contains two atoms of hydrogen and one atom of oxygen. Okay. H2O. Everybody knows that water is the symbol of H. Water is H2O. The two here, bete, shows that there are two atoms of hydrogen and one atom of oxygen. Bete. Okay. This is why we call H2O. The water jo bana hai, isko two atoms of हाइड्रोजन और एक एटम ऑक्सीजन का बेटे और एटम इज द स्मॉलेस्ट थिंग दैट यू कैन कंसीडर इन साइंटिफिक नोटेशन में ना आपके एटम एक स्मॉलेस्ट चीज है जिससे आप कोई भी चीज आगे बनती है बेटे जो वाटर है उसमें उसके एक मॉलिक्यूल है उसमें दो एटम्स ऑफ हाइड्रोजन है और एक ऑक्सीजन है तब जाके वाटर का एक मॉलिक्यूल बनता है बेटे ठीक है लुक एट फिगर 2.1 ऑन पेज 15 बेटा अब हमारे पास डू यू हैव आर यू लुकिंग एट द फिगर बेटे 2.1 ऑन पेज 15 जो ग्राफ बना मैं देख रहे सर बेटे ठीक है इफ यू नोटिस बेटे इन दिस डायग्राम बेटे इट जस्ट टेल्स यू दैट देयर इज फिक्स अमाउंट ऑफ वाटर ऑन द अर्थ बेटे एक फिक्स अमाउंट ऑफ वाटर है दैट इज दैट अल्लाह हैज मेड अवेलेबल फॉर अस ऑन द अर्थ 97% of that water, we see so much water on the earth, 97% of that water is salty water. Just one second. of the water that is on the earth is salty water. So you think can we consume that water? Can we drink that water? Salty water? The sea water, can we drink that, Peter? All of you, can we drink that water, Peter? Nahi pee sakte na, Peter. 97% of the water is salty water and we cannot drink it, Peter. Only 3% of the water that is available on earth is drinkable fresh water. Is drinkable fresh water. Are you kahan pe hota hai fresh water bete? This water is in rivers, not sea bete. Sea water is salty. This water is in rivers, lakes. It comes from rainfall. It comes from clouds, water vapor. And is also underground and trapped in ice and snow bete. Theek hai, jahan pe bhi ice ke glacier hain, agar wo melt hote hain, so that water is fresh water. That is drinkable. Usko agar hum clean karke hum drink, if you want to drink it, we can drink it, bete. But the water in the sea, the 97%, we cannot drink it, bete. And underground means, bete, whenever it rains, bete, have you ever noticed jab barish hoti hai bahut zyada, kahan jata hai sara pani, bete? Wo sara pani, it gets absorbed in the ground, bete. It goes underground. और आप जब ट्यूबवेल यूज करते हैं आप पानी सक करते हैं जमीन से तो पानी कहाँ से आता है जमीन में बेटे वो पानी जो बारिशों की वजह से पानी जमीन में चला जाता है इट गेट्स एब्जॉर्ब्ड इन द ग्राउंड बेटे एंड व्हेन यू डिग इट आउट और यू टेक इट आउट विद ट्यूबवेल या आप वो समटाइम्स आपने देखा होगा बोरिंग करते हैं लोग पानी के लिए अपने घरों पर तो पानी निकालते हैं तो जमीन में पानी कहाँ से आता है जो बारिश हो रही होती है वो सारा पानी जमीन में जज्ब हो रहा होता है तो उसके बाद वी गेट दैट वाटर we take it out for our purpose that is also fresh water that can be used with it we all know that water is extremely important for us bete right sabko pata hai na water how important water is for us bete everybody knows that water is extremely important for us human beings can last only 3 days without water to drink bete If we don't get water for 3 days, human beings will not be able to survive with it. So water is extremely important for us.
ठीक है, हम खाने के बगैर विदाउट द फूड मे बी वी कैन सर्वाइव, लेकिन विदाउट वाटर बेटे वी कैन सर्वाइव ओनली 3 days विदाउट वाटर. एंड वाटर नॉट ओनली फॉर ड्रिंकिंग बेटे, वाटर इज नीडेड फॉर मेनी मोर पर्पसेस बेटे. ठीक है, इसके अलावा भी, ड्रिंकिंग के अलावा भी, वी नीड वाटर फॉर मेनी मोर पर्पसेस. कोई मुझे बताएगा हम और किस मकसद के लिए पानी यूज करते हैं? Who will tell me बेटे? Anybody in the class? Sir. Bathing. Washing clothes. और उसके अलावा? Washing clothes and utensils. क्या बात? What else बेटा? और बताइए बेटा. Think of other purposes बेटा, other than human beings, कहाँ पे पानी use होता है बेटे? Making food. Cooking food. और बताएं. And the juices and. बेटे agriculture में पानी use नहीं होता? Yeah, in growing crops. हाँ तो बेटे वो तो आपको याद ही नहीं आ रहा, आप लोग खाने नहीं खाते? सब खाना खाते ही नहीं खाते? आजकल सब मैंगोस खा रहे हैं या नहीं खा रहे? खा रहे हैं. तो बेटे वो मैंगोस जब आप खा रहे हैं तो when you grow the mangoes, don't we need water to grow mangoes? Need. Mango जो wheat है, the roti that we eat every day बेटे, हमें wheat को हमें जब when we grow wheat हमें बेटे इसको पानी नहीं देना पड़ता? देना पड़ता है. ठीक है, तो we need a lot of water for that बेटे, थोड़ा नहीं, हमें बहुत पानी चाहिए उसके लिए बेटे. And then industry में बेटे, जहाँ पे भी कोई industry होती है वहाँ पे हमें पानी चाहिए होता है या नहीं चाहिए होता? चाहिए होता. कुछ industry होती है उसमें process होते हैं, बहुत ज्यादा heat generate होती है उस process में, motors चल रही होती है, machinery चल रही होती है, sometimes उस heat को cool करने के लिए हमें पानी चाहिए होता है बेटे. Sometimes हम जो production करते हैं उसके अंदर, जैसे कि somebody said juices बेटे, तो juices is not all fruit only, juices में जाहिर पानी भी होता है, we mix water in it with the fruit, उसके लिए हमें चाहिए होता है कुछ, हमें जाहिर उसकी washing के लिए और उस process को complete करने के लिए चाहिए. तो industry में भी हमें बहुत ज़्यादा पानी चाहिए होता है बेटे. So we need a lot of water for industry, agriculture, and obviously for our own self बेटे, for our drinking, for our personal use. हमें घर में तो आपको पता है एक दिन अलग अगर पानी ना हो, बंद हो जाए, पानी की मोटर ना चले, ये पीछे से पानी की सप्लाई ना हो बेटे, कितनी परेशानी हो जाती है. सबने देखा होगा जिस दिन पानी ना आए कितनी प्रॉब्लम हो जाती है, राइट एवरीवन? यस. ओके बेटे, देयर इज अ सीरियस शॉर्टेज ऑफ वाटर बेटे. ओके, देयर इज अ सीरियस, द प्रॉब्लम ये है, प्रॉब्लम इज नॉट द वाटर, प्रॉब्लम इज दिस, that there is a serious shortage of water, and then we'll discuss why there is a shortage and what can be done to overcome that shortage bete. Scientists are predicting that in the next, predicting means wo forecast kar rahe hain, wo patient koi kar rahe hain, that in the next 25 years some parts of the world could begin to run out of fresh water supplies. In the next 25 years there can be parts of the world that will run out of fresh water supplies. I mean they won't have fresh water for drinking, even for ह्यूमन कंजम्पशन के लिए भी उनके पास फ्रेश वाटर नहीं होगा. एंड यू कैन इमेजिन दैट यू आर ऑल माशाल्लाह यंग बेटा, यू विल स्टिल बी अराउंड इंशाल्लाह इन द नेक्स्ट 25 इयर्स. तो आपकी जिंदगी में ये हो सकता है कि आप इमेजिन करें कि आपको लाहौर में फ्रेश वाटर ना मिले फॉर ड्रिंकिंग, फॉर योर पर्सनल यूज. तो जस्ट इमेजिन कि कितनी ज्यादा मुश्किल हो जाएगी. तो द शॉर्टेज ऑफ वाटर इज अ सीरियस प्रॉब्लम बेटे. ठीक है, ये बहुत ही सीरियस मसला है, मे बी द मोस्ट सीरियस प्रॉब्लम. खुदा ना खास्ता अगर पानी खत्म हो गया या कम हो गया तो हम कैसे सर्वाइव करेंगे? सो वी नीड टू बी कॉन्शियस अबाउट इट, एंड वी नीड टू, हमें अपने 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 ओन पे वो चीजें करनी चाहिए कि हम पानी, हमारी वजह से पानी वेस्ट ना हो, हमें पानी सेव करना चाहिए. देयर आर थ्री वेज. यस बेटा, यस सर. देयर इज 3% ऑफ वाटर इन पाकिस्तान और ऑल ओवर द वर्ल्ड. ऑल ओवर द वर्ल्ड बेटे, जो जो आपको फिगर है ना बेटे, ऑल ओवर द वर्ल्ड की है कि दुनिया में जितना पानी है उसमें से 97% जो है वो सॉल्ट वाटर है जो कि सी में होता है, और 3% इज फ्रेश वाटर रिवर्स और लेक्स में. और बेटे इसलिए मैं आपको इसलिए एक्सप्लेन करता हूँ कि व्हेन यू गो टू, हैव यू एवर बीन टू अ सी बेटे? आपने कराची गए कभी? कभी सी देखा है किसी ने? किसी ने आप में से किस किसने सी देखा है कराची जाके?
सी जो होता है ना बेटे इट्स ह्यूज, सी एंड ओशंस आर ह्यूज बेटे, हमें बिकॉज वी डोंट गो देयर वी डोंट सी देम, तो वी थिंक दैट दीस कंट्रीज दैट वी लिव पाकिस्तान एंड इंडिया एंड बांग्लादेश एंड अफगानिस्तान अमेरिका दीस कंट्रीज आर ह्यूज कंट्रीज बेटे, लेकिन जो ओशंस हैं और सीज हैं दे आर मच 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 लार्जर देन आर कंट्रीज बेटे, आर लैंड एरिया से ज्यादा है बेटे, और सारे एरिया में पानी ही पानी है, पानी ही पानी है, तो ऑल दैट वाटर इज हमारे यूज का नहीं है वो पानी बेटे, दैट इज सॉल्ट वाटर, हमारे यूज का नहीं है, हमारे यूज का वो पानी है बेटे जो कि दरिया में से, दरिया नदी माउंटेन्स में से स्नो में से मेल्ट होकर आता है, एक्सक्यूज मी, दैट वाटर इज आर रेनफॉल बेटे, दैट वाटर इज समथिंग दैट वी कैन यूज, बट द वाटर इन द सी कैन नॉट बी यूज फॉर ह्यूमन कंजम्पशन बेटे, ठीक है, ये दिस इज फॉर द वर्ल्ड बेटे, दिस इज नॉट फॉर पाकिस्तान. नाउ लेट्स गो टू द कॉजेस ऑफ शॉर्टेज ऑफ fresh water bete, kyun fresh water, why are we facing a shortage of fresh water bete, number 1 is increase in population, industry and irrigation, the main increases is in the population, everybody knows that the population is increasing, aapke samne hi dekh lenge, even in your lifetimes bete you must have seen ke in your street, in your neighborhood, in your city bete more and more people are coming, more and more people are coming bete, so people are coming from other cities and villages, new children are born bete, so there is always an increase in population, jab population increase karegi beta to obviously uske liye hame we will need more agricultural products for that population, hame we need more wheat, we need more rice, hame har cheez zyada chahiye, hame zyada grow karni hai, usko zyada grow karne ke liye hame obviously we need a supply of water, and plus industry bete, इंडस्ट्री है, फॉर इंस्टेंस सोप्स हैं, टूथपेस्ट है, जैम्स हैं, बटर है, एनीथिंग दैट यू यूज बेटे, जब वो पॉपुलेशन ग्रो करेगी तो फॉर दैट लार्जर पॉपुलेशन, फॉर दैट ग्रोइंग पॉपुलेशन वी नीड मोर ऑफ सच प्रोडक्ट्स, हमें ज्यादा चीजें चाहिए उस पॉपुलेशन को सर्वाइव करवाने के लिए, हमें ज्यादा खाने की चीजें चाहिए, हमें ज्यादा कपड़े चाहिए, हमें ज्यादा शूज चाहिए, हमें ज्यादा गाड़ियां चाहिए, तो वी नीड मोर एंड मोर ऑफ एवरीथिंग फॉर एवर इंक्रीजिंग पॉपुलेशन, तो फर्स्ट जो इशू है वो है इंक्रीज इन पॉपुलेशन का बेटे, ठीक है, उसकी वजह से ऑब्वियसली फिर इंडस्ट्री भी ग्रो करती है और एग्रीकल्चर भी ग्रो करती है, और इरीगेशन इज दैट सप्लाइंग वाटर फॉर एग्रीकल्चर बेटे, वो जब ग्रो करती है बेटे तो हमें उसके लिए वी नीड मोर एंड मोर वाटर फॉर दैट बेटे, ठीक है, एक तो ये प्रॉब्लम है कि इस वजह से वी आर फेसिंग शॉर्टेज ऑफ फ्रेश वाटर, देन बेटा देयर इज पोल्यूशन ऑफ फ्रेश वाटर सप्लाईज बेटे, जो पानी है भी हमारे पास जो फ्रेश वाटर है दैट वी कैन यूज, फॉर इंस्टेंस लाहौर में सबने नहर देखी है ना, कैनाल देखी है जो फिरोजपुर पे कैनाल है बेटे, एवरीवन हैज सीन दैट कैनाल राइट, सब सो रहे हैं आज मुझे लग रहा है, कोई बोल ही नहीं रहा, नो सर, ठीक है, कोई आज जवाब ही नहीं दे रहा, सबको नींद आएगी मुझे लग रहा है, तो दैट कैनाल बेटे यू थिंक दैट वाटर इज क्लीन, हैव यू एवर नोटिस बेटे कि वो जो कैनाल का जो वाटर है इज इट क्लीन और इज डर्टी बेटे, यू थिंक यू कैन ड्रिंक दैट वाटर, आई थिंक नो बेटा इट्स वेरी डर्टी, इट्स वेरी डर्टी, व्हेन इट कम्स फ्रॉम द माउंटेंस, इफ यू व्हेन यू गो टू कहान अरान एंड कलाम एंड मरी बेटे, व्हेन यू सी स्नो ऑन द माउंटेंस, द स्नो तो बिल्कुल व्हाइट होती है ना बेटे, बिल्कुल क्लीन होती है, द स्नो दैट इट मेल्ट्स बेटे and it forms the snow, it melts the water that comes from the snow bete, it forms a river bete, aur river northern area se nikalta hai pakistan ke, aur it comes down to our cities bete, jo hamare shahar mein pani mountains ki taraf se aata hai bete, ab wo dekhiye wahan se jo pani nikalta hai to bilkul wo neat and clean hota hai, it's fresh water, it's natural water, lekin yahan pe if you spend 1 hour on the canal in lahore you'll see people sitting there, people eating fruit, they're throwing their garbage in the water bete, people are taking jumping in the waters bete, to zahir hai wo fir uske baad wo pani ganda ho raha hai na, usko constantly pollute kiya ja raha hai bete, theek hai, we are not careful, we always throw things in the water, fir plus bete kya hota hai ki jahan pe bhi industry hoti hai to kya hota hai ki unke industry mein bahut zyada waste create hota hai, whenever you produce something there is something that comes out as a waste bete, ठीक है, तो अब आपने वो जो वेस्ट है काम देती नहीं है, तो बहुत सारी इंडस्ट्री क्या करती है कि उनके उनको और कोई जगह नहीं मिलती, तो उनके इंडस्ट्री के पास जो भी रिवर होता है, जो भी पानी की सप्लाई होती है, उस पानी के अंदर वो वेस्ट फेंक देते हैं बेटे, ठीक है, शिप्स जो होते हैं जितने बड़े वेसल्स जो आते हैं पानी में, वो क्या करते हैं कि पानी के अंदर अपना जो वेस्ट होती है वो पानी के अंदर थ्रो कर देते हैं,
So what happened? Subhan bete, you're not turning on your camera bete. I can't let you in the class like this bete. You need to have your camera on bete. Foreign camera on kare bete apna Subhan. ठीक है अब वो इंडस्ट्री जो है अपना सारा जो ट्रैश है दे दे थ्रो दैट ट्रैश इन द वाटर इन द फ्रेश वाटर बेटे तो एक तो एज इट इज पानी कम है व्हेन ऑन टॉप ऑफ दैट जो फ्रेश वाटर सप्लाई हमारे पास है उसमें सब लोग उसमें ट्रैश डालते हैं उसमें अपना वेस्टेज डालते हैं उसको डर्टी करते हैं तो वो जो फ्रेश वाटर है वो पोल्यूटेड हो जाता है बेटे तो इवन दैट फ्रेश वाटर कैन नॉट बी यूज्ड बिकॉज इट इज पोल्यूटेड बेटे ठीक है अब जो फ्रेश वाटर की जो एक ये प्रॉब्लम हो गई एक पॉपुलेशन की प्रॉब्लम हो गई एक पोल्यूशन हो गई प्रॉब्लम फ्रेश वाटर की थर्ड प्रॉब्लम है उस फ्रेश वाटर को सप्लाई करना टू पीपल विद ठीक है फॉर इंस्टेंस रिवर रावी इज नेक्स्ट टू लाहौर एंड मे बी इट्स फ्रेश वाटर इवन इफ इट्स क्लीन आर वी हाउ डू वी मेक दैट वाटर रीच पीपल फॉर देयर कंजम्पशन विद हम किस तरह लोगों तक पहुंचाएं कि लोग अपना पानी यूज कर लें विद अब उसमें क्या होता है कि हमें वी नीड पाइपलाइंस फॉर दैट वी नीड नीट एंड क्लीन पाइपलाइंस व्हिच आर नॉट डर्टी बेटे हमें ट्रांसमिशन लाइंस चाहिए हमें हर घर तक वो पानी पहुंचाना है हमें कोई एक बड़ा टैंक बनाना है वहां तक पानी पहुंचाना है तो एक ये होता है कि पानी है हमारे पास लेकिन हम उसको सप्लाई नहीं कर पा रहे लोगों तक बेटे जो रूरल एरियाज हैं इफ एनी वन ऑफ यू हैज बीन टू अ विलेज बेटे यू कैन सी कि वहां पे तो पाइपलाइंस नहीं होती बेटे इवन इफ देयर इज अ रिवर क्लोज बाय देयर इज अ सोर्स ऑफ वाटर क्लोज बाय लेकिन स्टिल द पीपल इन द विलेज आर नॉट एबल टू गेट वाटर दे हैव टू वॉक मेनी किलोमीटर समटाइम्स यू वुड हैव सीन बेटे ऑन एनिमल्स दे वॉक टू अ सोर्स ऑफ वाटर गेट वाटर फ्रॉम देयर एंड कम बैक बेटे तो उनके घरों तक पानी पहुंचाने के लिए हमें इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए हमें पाइपलाइंस चाहिए उनके घर तक पहुंचाने के लिए किसी सोर्स तक उनके उनके किसी वाटर टैंक तक पहुंचाने के लिए अगर वो पाइपलाइंस हमारे पास नहीं है तो हम ऑब्वियसली अगर वहां पानी है भी हम उन तक पहुंचा नहीं पाएंगे बेटे फिर देन बेटे इन सिटीज में तो सिटीज में प्रॉब्लम नहीं होता सिटीज में तो पाइपलाइंस हैं घर में प्रॉब्लम है लेकिन समटाइम उसमें लीकेजेस हो जाते हैं जो पाइपलाइन सोर्स से आपके घर तक आ रहे हैं उसमें लीकेज हो गया उस पाइपलाइन में बेटे ठीक है अब अगर लीकेज हो गया वो रास्ते में पानी वेस्ट हो रहा है बेटे आप तक नहीं पहुंच पा रहा कलीम टर्न योर कैमरा ऑन बेटा हरी अब कलीम टर्न योर कैमरा ऑन बेटा कलीम आपने चैप्टर वन किया है बेटे कि नहीं किया कलीम आपने चैप्टर वन किया है बेटा या नहीं किया शामीर आपने चैप्टर वन किया है बेटा शामीर शामीर अभी डन चैप्टर वन बेटा करीम आपने चैप्टर वन किया बेटा करीम बेटा आपसे मैं बात कर रहा हूँ ना आप टाइम वेस्ट कर रहे हैं क्लास के बेटे यस सर बेटे कॉपी अभी आपने क्लास के अंदर मुझे कॉपी दिखानी है शामिर आपने मुझे कॉपी दिखानी है बेटा सर अभी क्लास के अंदर ओके ओके सर सर फर्स्ट आई एम म्यूटेड देयरफॉर ओके पावर फेलियर हो जाता है समटाइम पंपिंग स्टेशन पे बेटे पंपिंग स्टेशन इज अ प्लेस फ्रॉम वेयर फ्रेश वाटर इज सप्लाई टू यू अगर वहां पे इलेक्ट्रिसिटी फेलियर हो गया वहां पे पानी नहीं है तो पंप नहीं रन करेगा और इफ द पंप डजंट रन बेटे यू विल नॉट गेट फ्रेश वाटर बेटे तो रूरल एरियाज में तो ट्रांसमिशन पाइपलाइंस की प्रॉब्लम है फ्रेश सप्लाई ही हमारे पास नहीं है लेकिन सिटीज में जनरली हमारे पास पाइपलाइंस का तो प्रॉब्लम नहीं होता लेकिन उसमें लीकेज होती है पाइपलाइन में वाटर वेस्ट होता है पावर फेलियर हो जाता है फिर एक बहुत बड़ा मसला ये है बेटे कि सम यू मस्ट हैव हर्ड कि एक फ्रेश वाटर के लिए जो सप्लाई लाइन होती है वो सेपरेट होती है और एक वेस्ट वाटर के लिए सेपरेट होती है वेस्ट वाटर मींस द वाटर दैट इज दैट यू हैव कंज्यूम बेटे अगर आपने शावर लिया जो पानी है वो गंदा पानी हो गया दैट इज वेस्ट वाटर दैट इज नॉट फ्रेश वाटर तो देयर हैज टू बी सेपरेट ट्रांसमिशन लाइन वन फॉर द फ्रेश वाटर एंड वन फॉर द वेस्ट वाटर बेटे जो वेस्टेज वाला वाटर है उसके लिए अगर वो जो वेस्टेज वाला वाटर है उसकी सप्लाई फ्रेश वाटर के साथ मिक्स हो जाए तो फिर फ्रेश वाटर भी इस्तेमाल नहीं हो सकता तो दैट हैज टू बी केप्ट सेपरेट बेटे लेकिन अगर कहीं पे भी वो दोनों लाइंस मिक्सअप हो जाए तो सारा फ्रेश वाटर खराब हो जाता है और यू आर नॉट एबल टू यूज इट बेटा अब क्या जी बेटा जी सर वेस्ट वाटर कहां लिक हो जाता है यूज होने के बाद
फीचर्स की प्रॉपर उनकी स्पेस होनी चाहिए, जो जो अथॉरिटीज हैं, जो वेस्ट वाटर जिसे आप पाकिस्तान लाहौर में वासा है, आप उनको पे करते हैं, आपको वो पानी का बिल देते हैं ना साथ में, वो आपको सीवरेज का भी बिल देते हैं। कभी आप नोटिस कीजिएगा, वो आपसे पानी का भी बिल लेते हैं और आपसे सीवरेज का भी बिल लेते हैं। सीवरेज का मतलब होता है कि वो आप वो वाटर जो आपने वेस्ट किया है, टॉयलेट से जो पानी निकलता है, शावर से जो पानी निकलता है, आपने गाड़ी वॉश की वो पानी निकल रहा है, वो गटर लाइन में जा रहे बेटे, वो सारा वेस्ट वाटर है। तो उसको वो सेपरेटली उनको लेके जाना चाहिए, उनको फिर आगे कहीं ना कहीं उनकी कोई ऐसी सोर्स होगी जहाँ पे उसको वाटर थ्रो करते हैं। अगर वो प्रॉपर सोर्स नहीं है बेटे और वही पानी वो ले जाके रिवर में या किसी सी में फेंक देते हैं किसी जगह, तो क्या होगा कि वो जो सी वाटर है जो कि फ्रेश है वो भी पोल्यूट हो जाएगा। तो समटाइम्स दिस आल्सो हैपेंस कि आपका जो वेस्ट वाटर था उसको आपने प्रॉपरली डिस्पोज ऑफ नहीं किया और आपने उसको किसी फ्रेश वाटर किस पानी की सप्लाई के साथ में डाल दिया, तो वो फ्रेश वाटर भी खराब हो गया, जो हमने पहले भी डिस्कस किया कि वो बेसिकली आपने फ्रेश वाटर को पोल्यूट कर दिया बेटा। ओके बेटे, ओके। अब अगर इफ देयर इज लेट मी सी, चलो विल दिस विल स्टॉप राइट हियर। आई वांट टू शो यू अ वीडियो बेटे, बट विल शो आई विल शो यू टुमारो बेटे, ठीक है। अब आप यहाँ तक बताइए कि यहाँ तक anybody has any question बेटे, तो we can discuss it right now बेटे। Anyone? Any question? अभी तक जो कुछ मैंने कहा है बेटे, आपको कोई problem है तो बताइए। No problem anybody? किंजा बेटे, कोई कुछ पूछना है आपने? चलो just then quickly do the next topic also बेटे। Just 2 minutes, we'll do the next topic. So then I need to check copies, bete. What is, when there's a shortage of fresh water, bete, what happens if there's a shortage of fresh water, bete? 3 million children in the world die each other due to diseases caused by unhygienic water, bete. 3 million children, bete. Imagine, bete. 3 million children, just like you, bete. 30 lakhs, bete. That's a huge number. 30 lakhs children die in the world each year due to diseases caused by unhygienic water. Which we have talked about, fresh water is polluted. If humans consume that unhygienic water, what will happen? They will get sick with it. The adults, they are able to survive, but the children... The children, when they consume that fresh water, they get sick with it. Just 1 second. The children, when they consume their unhygienic water, they die with it. So 30 lakh children die each other because of consuming unhygienic or polluted water with it. It can lead to problems within a country. Okay? If you open page number 18, look at the chart on page number 18 with it. Look at the chart on page number 18. You all have your book in front of you. Can you looking at the chart at page number 18, bete? Sabko nazar aa raha hai? If there is a shortage of water for irrigation, what will happen, bete? The output of the cotton crop is less raw cotton for cotton textile industries. We don't have enough water for irrigation. We will not be produce enough raw cotton for the textile industry. Jab textile industries ke liye wo unko raw material nahi milega, cotton nahi milegi, so they will produce fewer textiles, bete. Jo cheeze cotton se banti hain, they will be able to produce fewer of those things, bete. The amount of cotton textile for export is low, bete. Wo cheeze bana ke jab unhone export karni thi and they had to earn revenue for themselves and for the country, bete, they will not be able to earn that revenue. The country earns less from its exports, bete. Obviously, with Pakistan as a country will suffer. Hame apni exports se jo earning karni hai, hamari earning kam ho jayegi, aur the country has less to spend. Ab jab hamari exports kam hongi, हम लोगों को बाहर चीजें नहीं सेल कर पाएंगे, हमें बाहर से पैसे नहीं आएंगे, तो हमारे पास कम पैसे होंगे जो हम अपनी पब्लिक के लिए खर्च करें, हम उनके लिए रोड्स बनाएं, स्कूल्स बनाएं, हॉस्पिटल्स बनाएं, वी विल हैव लेस मनी फॉर दैट बेटे। दिस इज फॉर द कंट्री एंड फॉर द इंडस्ट्री। फॉर द फार्मर बेटे, इफ दे डोंट हैव इनफ वाटर एंड दे नॉट एबल टू ग्रो इनफ कॉटन, दे विल हैव लेस कॉटन टू सेल ऑब्वियसली। उन्होंने ग्रो नहीं की तो वो कम कॉटन सेल करेंगे बेटे, उनकी इनकम कम होगी ऑब्वियसली। जब उनकी इनकम कम होगी तो नेक्स्ट ईयर जब उन्होंने सीड खरीदना है ताकि वो दे कैन अगेन ग्रो सम क्रॉप्स नेक्स्ट ईयर, दे विल हैव लेस मनी टू बाय द सीड्स बेटे। तो जब वो सीड नहीं खरीदेंगे तो नेक्स्ट ईयर का क्रॉप और कम हो जाएगा
और फार्मर्स की इनकम और कम हो जाएगी बेटे। तो इट्स एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट जो वाटर सप्लाई है जहां जहां है फॉर पर्सनल यूज, फॉर इंडस्ट्री यूज, फॉर एग्रीकल्चर, वहां पे डेफिनेटली हमें वाटर सप्लाई चाहिए। अगर वो नहीं होगी बेटे तो हमें सीवियर प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा बेटे। ठीक है, we'll stop right here बेटे। I have to check copies. Those who have shown me copies, they can leave the class. Others, बेटे शामिल बेटे, show me your copy. I need to see your copy बेटा। अली हसन आप भी दिखाइए, शामिर आप दिखाइए, किंसा आपने भी मुझे कॉपी नहीं दिखाई बेटे, शो मी योर कॉपी बेटे। कलीम अपनी कॉपी दिखाएं बेटा। किंसा आप, I'll send you the notes बेटे, आप हम दीवार भी दिखा दीजिएगा, you can go बेटे। कलीम शो मी योर कॉपी बेटे। अली हसन शो मी योर कॉपी बेटे। अली हसन बेटा कॉपी दिखाए ना बेटा मुझे अपनी। सर मुझे नोट्स नहीं मिले। मैंने क्यों नहीं मिले नोट्स आपको? बेटे उसी, ये तो बेटा ये तो कोई एक्सक्यूज नहीं है, सबको नोट्स मिले, आपने काम क्यों नहीं किया बेटे? अली हसन बेटा लुक हियर बेटा, आपको आपने काम क्यों नहीं किया बेटे? आपको नोट्स मिले बेटे, आपको सबको नोट्स चले गए थे, आपको कैसे नोट्स नहीं मिले बेटे? बेटे नेक्स्ट क्लास में फिर आपको, आपने मुझे पहले हम जो काम दिखाएंगे फिर हम क्लास स्टार्ट करेंगे बेटे। यू मस्ट शो मी चैप्टर वन टुमारो बिफोर वी स्टार्ट द क्लास बेटे। ओके अली हसन। कलीम बेटा शो मी योर कॉपी। कलीम कॉपी दिखाइए मुझे जल्दी से बेटे, चैप्टर वन दिखाएं। सर मेरी कॉपी अभी नहीं मिल रही, मैं एक सेकंड ढूंढ के दिखाता हूँ। बेटे मैंने आपको बार बार कहा था कि आपने कॉपी दिखानी है मेरे काम से पहले। शामिल शो मी योर कॉपी बेटे, टर्न योर पेजेस बेटे, सब पेजेस। शामिल आपने शो मी द लास्ट पेज बेटे, सेकंड पेज दिखाएं मुझे बेटे। फिल द ब्लैंक्स, हमने फिल क्यों नहीं किए बेटे? I have given you all the answers बेटे, इसको fill up करें ना, fill the blanks को। ठीक है बेटे, we'll end the class here बेटे।